ये क्या हालत हो गई है। बट आज जो भी हो जाए मैं जैसे तैसे करके इससे एक मास्टरपीस बना के ही रहूंगा। वेल सबसे पहले मैंने एक रफ स्केच बना लिया जिसके ऊपर मैंने ब्लू कलर की एक लेयर ऐड करी। हक तो दिया है पर अब मुझे इसे साफ भी करना पड़ेगा। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। और मैं सही में साफ करूंगा क्योंकि मैं मोदी के जैसा झूठा नहीं हूँ। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? वेल क्लाउड सेट करने के बाद अब बारी थी एक लड़के को खड़ा करने की। बट कुछ और ही हो गया। वेल हगा हुआ साफ हो गया है। वेल अब आप भी हक दो। सॉरी सब्सक्राइब कर दो।